Hello everyone, dear students, today we are going to start the surface area and volume chapter number 13 of 9th class. Chapter 13, surface area and volume. So today our first topic of surface area and volume will be surface area of cube and cuboid. In this topic, surface area and volume, first of all we will find the surface area of cube and cuboid. Cube and cuboid. There are two shapes. First of all, I want to differentiate these shapes. Here is a shape, this is cube. Its length, breadth and height all are same, so that is cube. In cuboid, its length, breadth and height are not equal, so this shape is called cuboid. Now there are two types surface areas will be there: total surface area and lateral surface area. So first of all, we will find total surface area of cube. It has six faces. In cube, length, breadth and height are equal. So we can say that in cube, length, breadth and height are equal. So we can say that side or edge. हम इन्हें साइड या एज कह सकते हैं. सो इसके सिक्स फेसेस होंगे और एक फेस का एरिया जो है वो एज स्केयर होता है. तो सिक्स एज स्केयर, और वी कैन से दैट सिक्स साइड स्केयर. सो सिमिलरली टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबाइड, इट हैज ऑल्सो सिक्स फेसेस बट दे आर नॉट इक्वल. But top and bottom are equal. This side is equal to this side and these opposite sides are also equal. So you have to find the area of all six faces. LB, length into breadth, that is the area of top or bottom. Now breadth into height, that is the area of one ball, of second ball, height into length. These are the area of two walls and this is the area of top or bottom. So if we double it, so all six faces are there. So this is the total surface area of cuboid. Similarly, now lateral surface area. Lateral surface area of cube. In lateral surface area, we do not count the एरिया ऑफ टॉप एंड बॉटम. इसके अंदर टॉप और बॉटम का एरिया काउंट नहीं होता. तो इसमें सिर्फ फोर फेसेस रह जाते हैं और क्यूब में हमें मालूम है कि सभी फेसेस इक्वल होते हैं. सो फोर साइड स्केयर, और वी कैन से दैट फोर एज स्केयर. सो फोर साइड स्केयर और फोर एज स्केयर. सिमिलरली lateral surface area of cuboid. अब cuboid में भी top या bottom जो हैं वो दोनों ही include नहीं होंगे. So LB is the area of top or bottom. So we'll remove this from here. So that is 2 into BH plus HL. अब इसमें से H हम common ले सकते हैं. So 2H is equal to B plus L. Or we can write it 2H into L plus B. Now this is the formula for the area of total surface area. Total surface area of cube, that is 6 edge square or 6 height square. Similarly, total surface area of cuboid, that is 2 into LB plus BH plus HL. Now lateral surface area of cube, 4 side square. Means four faces will be there, top or bottom इसमें include नहीं होता.
लेटरल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड में हम टॉप या बॉटम को एल बी को रिमूव कर देते हैं, सो इसमें 2 इंटू बी एच प्लस एच एल आएगा, एच कॉमन अगर आ जाता है तो हम इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं, दिस इज़ द स्टैंडर्ड फार्मूला। अब हमारे पास 4 फार्मूलाज हो गए हैं, 2 टोटल सरफेस एरिया के और 2 लेटरल सरफेस एरिया के। एक एक्सरसाइज 13.1 के 5th क्वेश्चन में ये ऑल फार्मूलाज, चारों फार्मूलाज यूज़ होंगे, सो हम वो एग्जांपल लेते हैं और वो एग्जांपल करते हैं। सो उस एग्जांपल से आपको सभी फार्मूलाज क्लियर हो जाएंगे कि हम इसे कैसे यूज़ करेंगे। हियर द क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, एक्सरसाइज 13.1, अ क्यूबिकल बॉक्स हैज़ ईच एज और साइड, वी कैन से दैट इज़ 10 सेंटीमीटर, एंड अनदर क्यूबॉइडल बॉक्स इज 12.5 सेंटीमीटर लॉन्ग, मीन्स इट्स लेंथ इज 12.5 सेंटीमीटर एंड वाइड मीन्स ब्रेथ 10 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर हाई, इट मीन्स हाइट इज 8 सेंटीमीटर। देर आर टू पार्ट्स ऑफ दिस क्वेश्चन, इन फर्स्ट पार्ट विच बॉक्स हैज़ द ग्रेटर लेटरल सरफेस एरिया एंड बाय हाउ मच, तो हमें इसमें लेटरल सरफेस एरिया कंपेयर करना है कि किस बॉक्स का लेटरल सरफेस एरिया ग्रेटर है एंड बाय हाउ मच, और कितने बड़ा है वो उससे। विच बॉक्स हैज़ द स्मॉलर टोटल सरफेस एरिया, किस बॉक्स का जो टोटल सरफेस एरिया है वो स्मॉलर है, यहाँ ग्रेटर पूछा है या स्मॉलर पूछा है, या लेटरल सरफेस एरिया या टोटल सरफेस एरिया, बाय हाउ मच, तो अमाउंट भी हमें कैलकुलेट करना होगा कि कितना उससे ग्रेटर है और कितना स्मॉलर है। सो लेट अस स्टार्ट द क्वेश्चन इट्स सॉल्यूशन। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड द लेटरल सरफेस एरिया ऑफ बॉथ, सो एज ऑफ क्यू दैट इज गिवन 10 सेंटीमीटर, सो एज ऑफ क्यूब इज 10 सेंटीमीटर, सो व्हाट इज द लेटरल सरफेस एरिया, लेटरल सरफेस एरिया ऑफ क्यूब दैट इज 4 इंटू एज स्क्वायर, सो दैट इज 4 इंटू 10 स्क्वायर, सो 4 इंटू 10 इंटू 10 दैट इज 400 सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ लेंथ ऑफ क्यूबॉइड, क्यूबॉइड की लेंथ हमें गिवन है दैट इज 12.5 सेंटीमीटर, ब्रेथ ऑफ क्यूबॉइड दैट इज 10 सेंटीमीटर एंड हाइट ऑफ क्यूबॉइड दैट इज 8 सेंटीमीटर। सो नाउ लेटरल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड दैट इज 2h इंटू एल प्लस बी, सो 2h, h इज 8, l प्लस बी मीन्स 12.5 प्लस 10, सो वी सॉल्व इट, सो दैट इज 8 टू ज़ा 16 इंटू 12.5 प्लस 10 दैट इज 22.5, इफ वी मल्टीप्लाई इट वी गेट इट दिस 360 सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ वी कैन सी दैट कि लेटरल सरफेस एरिया ऑफ क्यूब इज 400 एंड लेटरल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड इज 360 सेंटीमीटर स्क्वायर, सो विच वन इज द ग्रेटर, दिस इज ग्रेटर, सो क्यूब हैज़ द ग्रेटर एरिया एंड बाय हाउ मच, सो क्यूब हैज ग्रेटर एरिया एंड बाय हाउ मच, 400 माइनस 360 दैट इज 40 सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ लेट्स डू द सेकेंड पार्ट कि विच बॉक्स हैज द स्मॉलर टोटल सरफेस एरिया, सो टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूब, टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूब दैट इज 6 इंटू एच स्क्वायर, सो 6 इंटू 10 स्क्वायर, 6 इंटू 10 इंटू 10 दैट इज 600 सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ
टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड, दैट इज 2 इंटू एल बी प्लस बी एच प्लस एच एल. 2 इंटू एल बी 12.5 इज द लेंथ एंड ब्रेथ इज 10 सेंटीमीटर प्लस ब्रेथ मीन्स 10 इंटू हाइट 8 प्लस हाइट 8 मल्टीप्लाई लेंथ 12.5 सेंटीमीटर. सो 2 इंटू सो मल्टीप्लाई देम सो लेट्स मल्टीप्लाई इफ वी मल्टीप्लाई इट दैट इज 125 प्लस 80 प्लस 100. सो 2 इंटू 305 एड देम सो दैट इज 610 सेंटीमीटर स्क्वायर. नाउ टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूब इज 600 एंड क्यूबॉइड हैज़ द 610 सेंटीमीटर स्क्वायर. नाउ विच वन हैज़ द स्मॉलर एरिया. स्मॉलर एरिया इज हैविंग क्यूबॉइड. सो क्यूबॉइड हैज स्मॉलर एरिया 610 माइनस 600 दैट इज 10 सेंटीमीटर स्क्वायर. ओके नाउ द इट वाज द टोटल सरफेस एरिया एंड लेटरल सरफेस एरिया ऑफ क्यूब एंड क्यूबॉइड. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए. ओके बाय. अगली वीडियो के साथ फिर हाजिर होऊंगा. ओके बाय.